broad food problems of the society. Who's going to take that? Anybody, whoever you like. Kisse pooch rahe aap? To all of you, is Bollywood becoming a platform now to provide solutions different? I don't think the platform over here is Bollywood. The platform over here is Ariel. Ariel is sparking a debate. It's starting a conversation. What we're here to talk about is the fact that there is, even though we're moving towards a more progressive society, there is very much a state of inequality at home. You see men and women both providing, both bringing in an income, but as far as the household chores are concerned, there's not an equal share of responsibility. That's the debate we're bringing up, and the platform is not Bollywood. The platform is Ariel. I know, and today we're not representing, Indian cinema or Bollywood or movies. We're here representing women. We're here as a voice, which has been, which's been very subdued for many years, and we should have done this earlier. But Ariel has given us that platform, so I'd like to second everything that Mandira says about it. Yeah, me too. ये एक बहुत ही सॉरी डिड यू वांट टू टेक नो इस बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से मैसेज बताया गया है. दे आर अबाउट 3,000 डब्बा वालाज हु बीन अप्रोच्ड, व्हिच मींस इट्स ऑलमोस्ट 2/3 ऑफ द नंबर ऑफ डब्बा वालाज दैट वी हैव इन द सिटी. एंड डब्बे वाले जो होते हैं, इट्स द फर्स्ट बॉन्ड ऑफ लव व्हेन अ वुमन एक्चुअली मेक्स फूड एंड सेंड्स इट टू हर हस्बैंड एवरी आफ्टरनून व्हेन ही इज एट वर्क. दैट्स द फर्स्ट साइन ऑफ हाउ मच लव शी सेज, बिकॉज द ओनली way to get into a man's heart is through his stomach. So it happens every day. Basically, in return, she's saying, come home and do the laundry. No, and in return, what is going to happen is there's going to be a tag that's going to be put by Ariel on these many dabbas. 3,000 dabba walas are going to be given these dabbas. So almost 60,000 men tomorrow will be getting asked this question. Is laundry only a woman's job? So they are going to get this tag on their dabbas, and by the end of the day, the answer will be there with all the women, and hopefully they'll come back and realize that, listen, our women have been doing this for so many years, it's now our time and our responsibility to take over and share the load. And basically, just elucidating on that, the dabba wala just gets the food there, and through the stomach they work on the man's heart, and now through this message we'll be working on the man's mind as well. ये क्या, ये मतलब इसका क्या क्या कनेक्शन क्या है बताइए मुझे, कनेक्शन क्या वो सवाल आप बाद में पूछ. हाँ, आप और आप दोनों से जानना चाहेंगे, आप दोनों मैरिड हो, तो कभी ऐसा हुआ कि आपके हस्बैंड ने आपको लॉन्ड्री में हेल्प किया? मैं उनको नहीं धो दूं. नहीं, ऐसा नहीं है. जैसे मैंने पहले भी कहा, जब हम लोग दुबई जाते हैं तो हमारे यहाँ स्टाफ नहीं है, छोटा सा घर है, तो हम अकेले रहना पसंद करते हैं. तो लॉन्ड्री वहाँ पे राज ही करते हैं, मेरी मदद करते हैं वो, तो ऐसा नहीं है कि नहीं करते. और अगर हमारे घर में हेल्प नहीं होता, अगर हम ऐसे स्थिति में नहीं होते जहाँ पे हम हैं आज, तो आई एम श्योर राज मेरी हेल्प करते. तो मैं यही कह रही हूँ कि ऐसे काफ़ी मर्द हैं इंडिया में जो बहुत हेल्प आउट करते हैं अपनी बीवियों को, तो मैं उसी मैसेज को और स्प्रेड करना चाहती हूँ. और मेरे जो दोस्त बैठे हैं यहाँ पे, वो भी यही कह रहे हैं. मैं अपने हस्बैंड के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ. बहुत कंट्रीब्यूट करते हैं, बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करते हैं, पर अब तक उन्होंने लॉन्ड्री नहीं की, और आज के बाद बस उनको देखना पड़ेगा, करना पड़ेगा. मंदिरा, शिल्पा एंड नेहा, वन कॉमन क्वेश्चन टू ऑल थ्री. देयर इज वन कॉमन लिंक और थ्रेड दैट यू नो कनेक्ट्स ऑल थ्री टुगेदर. अ मैन हू स्किल्स यू हैव एडमायर्ड वन पॉइंट ऑफ टाइम, दैट इज युवराज सिंह. आर यू डिसअपॉइंटेड दैट ही इज नॉट अ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड कप क्रिकेट टीम? इसकी धुलाई करो एरियल के साथ. नो बट शिल्पा, मंदिरा सीरियसली, This is not time or place for that kind of thing. Yeah, really. No comments. We can take these questions separately. आप ले लीजिए ना क्वेश्चन. जी जी, सप्लाई चेन. आई थिंक दिस इज नॉट अ क्वेश्चन दैट्स फॉर अस.
supply chain management of the Dabba Wala. Oh, it's very interesting. Prince Charles came down and he went and studied that. It's probably one of the most foolproof ways of delivering anything. They're always on time. Unke alag alag jo colors hote, then they didn't divide it and all. If you want, I can tell you everything. I've read the book, the same one that you have. And we'll talk about it on the side. Yeah? Good. Okay. Thank you. Great. Educate me. It's a very interesting book. Really? जी जी सॉरी मैंने मुझे सुनाई नहीं दिया आपने बस यही इसी बात पे हम गौर देना चाहते हैं कि जैसे मैंने पहले भी कहा काफी सारे मर्द हैं जो हेल्प करते हैं घर के अंदर लेकिन लॉन्ड्री को लेके एक पता नहीं एक एपथी है या पता नहीं एक टेकन फॉर ग्रांटेड लिया जाता है कि ये औरत ही करेगी और आई थिंक मजॉरिटी जो परसेंटेज है आदमी यही सोचते हैं कि ये औरत ही करेगी तो हम बस उस नज़रिए को बदलना चाहते हैं आज जो डिबेट हम लोगों ने चालू किया है यहाँ पे स्टेज पे इसी को आगे बढ़ाते हुए आप भी अपने घर जाएं और आप भी इस बात को मतलब ब्रोच करें अगर आप नहीं करती आपके पति नहीं करते हैं लॉन्ड्री पता नहीं आपकी शादी हुई है कि नहीं लेकिन जब होगी तो आपको ब्रोच करना चाहिए बहुत सारे जो लेडीज़ हैं चुप बैठती हैं ये सोच के कि आदमी करेगा नहीं क्यों नहीं अगर आप काम कर रही हैं वो दौर बहुत अलग था जहाँ पे लेडीज़ पहले घर पे ही होती थी और घर को संभालती थी अब तो बाहर की भी दुनिया संभालने लगी है अगर आदमी ब्रेड एंड बटर कमाता है तो वो भी जैम कमा के लेकर आती है घर पे तो दौर बदल गया है और मुझे लगता है परिवर्तन ही जिंदगी का नियम है कुछ अनफॉर्चुनेटली अब भी कुछ काम ऐसे हैं जो औरत के माने जाते हैं जो घर के काम हैं जो औरत के माने जाते हैं और उनमें जो टॉप ऑफ द लिस्ट है वो है लॉन्ड्री तो हमने लॉन्ड्री को एक मतलब जैसे एक फेस बनाया है ऑफ द इनइक्वालिटी जो घर पे होता है देखिए जो भी पेचेक मिलता है जो भी एक्टर को मिलता है वो डिजर्व करते हैं हाँ एक वो डिस्पैरिटी है इनइक्वालिटी है बट आई थिंक What can't be cured has to be endured. That's my mantra in life. No, it's also about what a woman gets paid or a man gets paid is what he brings to the table, what he brings to the box office. It's as simple as that. It's like demand and supply. I don't think I can also answer that question any better than that. It's just what the man brings to the table is what he's worth. And I also feel, agar aap film industry ki baat karein. आप किसी भी एक्टर को ले लें वेदर इट्स एन एक्टर वेदर इट्स एन एक्ट्रेस आई लाइक टू कॉल बोथ एक्टर्स द मेन थिंग इज अनफॉर्चुनेटली दिस इंडस्ट्री डज नॉट मेजर यू ऑन हाउ मच टैलेंट यू हैव हाउ मच स्किल यू हैव व्हाट यू डू इन फ्रंट ऑफ द कैमरा व्हाट द ऑडियंस इज वांट आउट ऑफ यू इट्स बाय लाइक मंदिरा सेड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट्स डेफिनेटली मेजर्ड बाय द नंबर्स यू ब्रिंग टू द बॉक्स ऑफिस इट इज नॉट कॉन्टेंट इट इज नॉट एनीथिंग आप किसी भी चीज को मेजर करें इट्स नॉट टैलेंट इट्स नॉट स्किल And therefore, we continue to work and worship the same people who bring back the numbers, which is great. It's very good for the film industry. We continue to work with the same kind of stories that bring back the numbers. And the audience has been watching the same thing for over 50 to 60 years because it's that one formula, the one set of people, one kind of people. And at this point, if the men are the ones bringing the numbers, so be it. There is inequality, but it has changed and it will continue to change, but it just takes some time. But I suppose that's also with Hollywood. It's not like it's Bollywood centric. It's what you bring to the table, it's what you get paid. There's a difference there. Yeah, a slight difference. Thank you. So what do you think no, thank you. I'm sorry. Last. मैं उतावली हूँ इस लास्ट क्वेश्चन के आपने नहीं मैं उतावली नहीं हूँ क्या फोटो इट्स अ लव जिहाद डोंट गेट इनटू इट मैंने ऑनेस्टली देखा नहीं है फोटो नहीं मैंने अगर फोटो देखा नहीं है भाई साहब तो मैं व्यू थैंक यू वेरी मच थैंक यू क्या बॉलीवुड एक्टर्स का नाम या क्योंकि वो फेमस है
सॉफ्ट टारगेट बन जाता है लव जिहाद जैसे पॉलिटिकल एजेंडा के लिए या कोई भी ऐसे पॉइंट्स के लिए? सेलिब्रिटीज आर ऑलवेज सॉफ्ट सॉफ्ट टारगेट्स पीरियड. ये आप लोगों ने भी देखा हुआ है, मैं सह चुकी हूँ पूरी जिंदगी, लेकिन दैट्स जस्ट पार्ट एंड पार्सल ऑफ यू नो फेम. प्यार भी बहुत मिलता है.